नाम के आगे धर्मराज शब्द जुड़ गया है। और युधिष्ठिर ये शास्त्रों का इसमें पूरा अध्ययन किया था, न्याय शास्त्र, तर्क शास्त्र, न्याय शास्त्र ही प्रमाण शास्त्र कहा जाता है और उसमें जो पारंगत होता है वो न्याय उचित कर सकता है। और युधिष्ठिर न्याय के लिए प्रसिद्ध थे, धर्म के लिए प्रसिद्ध थे, धर्म के मार्ग पर चलते थे। सबका एक प्रश्न रहता है कि पांडव के लिए सब कुछ जानते हुए भी वहाँ पर युधिष्ठिर क्योंकि धृतराष्ट्र जो उनके चाचा थे वो पितामह के पिता के समान थे और पिता की आज्ञा का पालन करना उनका कर्तव्य था, उनके वचन का पालन करना। तो युधिष्ठिर के आज्ञा से ही पांचों पांडव द्यूत क्रीड़ा करते हैं और दोबारा द्यूत क्रीड़ा के लिए भी जाते हैं, जानते हुए भी कि उनके साथ छल हो रहा है तो उस छल को स्वीकार करते हैं क्योंकि अधर्म का नाश करना है।